हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है, क्योंकि आज की इस वीडियो में हम आपको जानकारी देने वाले हैं कि अगर आपको सूखी खांसी या बलगम वाली खांसी अगर हो जाती है तो आप सबसे पहले क्या करते हैं कि आप सोचते हैं कि डॉक्टर को बाद में दिखाएंगे, पहले हम एक आध सिरप पी के देख लेते हैं, जिससे पीने के बाद हमारी खांसी ठीक हो जाए। अगर ठीक ना होगी तब हम डॉक्टर को दिखाएंगे। तो इस डाउट को हम इस वीडियो में क्लियर करने वाले हैं कि आप जो है अपने लिए कौन सी बेस्ट सिरप चुन सकते हैं, जिसे पीने के बाद आपकी जो दिक्कत है वह बिल्कुल ठीक हो जाए। लेकिन एक बार आप जो है सिरप लाने के बाद अपने डॉक्टर से ज़रूर एक बार कंसल्ट कर लें, यानी कि एक बार ज़रूर पूछ लें कि ये सिरप हमारे लिए ठीक रहेगी या नहीं रहेगी। तो आपको इस वीडियो में इसी के बारे में जानकारी मिलने वाली है। तो आपको क्या करना है कि वीडियो अंत तक देखनी है, तभी आपको पूरी जानकारी सटीक तरीके से मिलने वाली है। तो चलिए आज का अपना वीडियो स्टार्ट करते हैं। इसमें सबसे पहले हम जान लेते हैं एस्कोरिल एलएस सिरप के बारे में कि एस्कोरिल एलएस सिरप जो है, इसे अगर हम ले लेते हैं तो ये हमारी दिक्कत को ठीक करेगा या नहीं करेगा। तो इसमें जो दवाई होती है वो होती है एम्ब्रोक्सोल और लिवोसाल्बुटामोल होता है। ये जो लिवोसाल्बुटामोल जो होता है, जैसे अगर खांसी हो रही है, खांसते खांसते अगर हमारी सांस फूल जाती है, पेशेंट होते हैं यानी खांसते खांसते सांस फूल जाती है, तो उस कंडीशन में ये सिरप काफ़ी ज़्यादा वर्क करता है। जैसे अगर खांसी हो रही है तो अगर हम एक ढक्कन गर्म पानी में डालकर ले लें तो वह सांस में भी प्रॉब्लम, जो सांस की जो प्रॉब्लम हो रही है वो भी ठीक हो जाती है, और खांसी में भी आराम मिल जाता है। ये जो म्यूकस वाली खांसी में इसका यूज़ किया जाता है। यानी कि अगर खांसी हो रही है तो और खांसते खांसते अगर बलगम आ जाता है तो ये बलगम को भी बाहर निकालने का काम सही तरीके से करता है, बलगम को भी सही तरीके से निकाल देता है। और यह कुछ एलर्जी की वजह से भी खांसी हो जाती है उसको भी ठीक कर देता है। सिंजिंग हो जाती है, रनिंग नोज यानी नाक बहने लगती है, गले में थोड़ी सी इरिटेशन सी हो जाती है, तो उसको भी ये सिरप ठीक कर देता है। और नेक्स्ट सिरप के बारे में बात करें तो यह है कोडिस्टार डीएक्स सिरप। जो कोडिस्टार डीएक्स सिरप जो है, जैसे जो कोरेस जो सिरप जो आती है, जो इसमें जो दवाई होती है वही होती है कोरेस में, यानी कि उसका ही दूसरी कंपनी का है, वो दूसरी कंपनी की है, लेकिन ये भी अच्छा वर्क करती है। इसे भी एक आप कोरेस मान लो। इसमें जो दवाई होती है क्लोरफेनिरामाइड मेलेट और डेक्सोमेथासोप्रोफेन और हाइड्रोब्रोमाइड, इसमें दवाई होती है, जो कि इसमें कॉम्बिनेशन मिला हुआ होता है। कॉम्बिनेशन में ये मेडिसिन आती है और ये काफ़ी ज़्यादा अच्छा वर्क करती है। यानी कि आपको अगर बलगम जो आ रही है, बलगम वाली खांसी में ये ज़्यादा यूज़ की जाती है। अगर ब्रेन में अगर बलगम जम जाता है या फिर फेफड़ों में बलगम जम जाता है तो उसको बाहर निकालने में इसका काफ़ी ज़्यादा यूज़ किया जाता है। और यह कुछ एलर्जी की वजह से खांसी हो जाती है, जैसे मान लो कि रनिंग नोज हो गई और सिंजिंग हो गई, गले में इरिटेशन सी हो रही है, खांसते खांसते सीने में भी जकड़न सी हो गई है, तो उसको भी ये सिरप में पीने के बाद जो उसमें भी ये आराम कर देता है। और नेक्स्ट सिरप के बारे में बात करें तो ये है बेनाड्रिल सिरप। ये सिरप भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा सिरप है और ये काफ़ी ज़्यादा वर्क करता है। और इस सिरप को जो आप जो बेनाड्रिल के नाम से मार्केट से खरीद सकते हैं। इसमें जो मेडिसिन होती है वह होती है डाइफेनिवाराइन, एमोनियम क्लोराइड एंड सोडियम सिट्रेट, इसमें मेडिसिन होती है। और इसका यूज भी जो है कॉट एंड कोल्ड, यानी कि अगर ठंड की वजह से, मान लो सर्दियों में होता है कि सर्दी लगने के बाद जो है खांसी उठने लगती है, खांसी हो जाती है, तो सर्दियों में भी इसका काफ़ी ज़्यादा इस्तेमाल किया जाता है। सर्दी की वजह से खांसी हो जाती है, ये डेयरी कोल्ड यानी सूखी खांसी में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, और बलगम वाली खांसी में भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन ये इतना वर्क करती नहीं है बलगम वाली खांसी को बाहर निकालने में, बलगम को बाहर निकालने में। और इसका यूज जो है सिंजिंग में, रनिंग नोज में और थ्रोट इरिटेशन में इसका यूज़ किया जाता है। यानी कि नाक अगर बह रही है, गले में खराश ऐसी हो रही है, इरिटेशन सी हो रही है, तो उसको भी ये ठीक कर देता है। ये काफ़ी अच्छा सिरप है और ये आप मार्केट से आसानी से खरीद सकते हैं। तो मैंने आपको इस वीडियो में 3 सिरप के बारे में ऐसी जानकारी दी है जिसे आप मार्केट से खरीद सकते हैं, लेकिन ख़रीदने के बाद आप अपने डॉक्टर से कंसल्ट कर लें, या फिर ख़रीदने से पहले कंसल्ट कर लें कि इनमें से हमें कौन सा सिरप बेस्ट रहेगा। हमारी दिक्कत के हिसाब से, जो हमें सिम्टम्स दिखाई दे रहे हैं उसके हिसाब से हमें कौन सा सिरप बेस्ट रहेगा। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर लें और चैनल को सब्सक्राइब कर लें, जिससे कि आपको ऐसे ही नॉलेजेबल वीडियो आपको मिलती रहें। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू दोस्तों।